रुको भाई, क्या हो? अगर कभी तुम्हारा हाथ टेबल सॉ कटर में आ जाए तो ये टेबल सॉ लकड़ी को तो पल भर में काट देती है, लेकिन इंसान का हाथ क्यों नहीं काटी? इस टेबल सॉ में एक स्पेशल सेफ्टी सिस्टम होता है। लकड़ी बिजली को बहुत कम कंडक्ट करती है, लेकिन इंसान का शरीर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। मशीन ब्लेड में एक हल्का इलेक्ट्रिक सिग्नल भेजती रहती है। जैसे ही ब्लेड इंसान की स्किन को टच करता है, सिग्नल तुरंत बदल जाता है। सिर्फ 5 मिलीसेकंड के अंदर एक एल्यूमिनियम ब्रेक ब्लेड से टकराकर उसे रोक देता है और ब्लेड टेबल के अंदर खींच जाता है। इतनी तेजी से यह सब होता है कि ज्यादातर केसेस में सिर्फ एक छोटा सा कट लगता है, बड़ा एक्सीडेंट नहीं होता। टेक्नोलॉजी ने इस मशीन को